છેલ્લા થોડાક સમયની અંદર રાહુલ ગાંધીને લઈને ભાજપના નેતાઓ દ્વારા બફાટ કરવામાં આવી રહ્યો છે આમાં અમુક નેતાઓ રાહુલ ગાંધીને એવું પણ કહેતા પડે છે નજરે કે રાહુલ ગાંધીની જીભ કાપી નાખો તો અગિયાર લાખ રૂપિયાનું ઇનામ આપવામાં આવશે તો બીજી તરફ કોઈ રાહુલ ગાંધીને આતંકવાદી કહી રહ્યું છે સમગ્ર મામલાને લઈને રાજકારણ ગરમાયું છે રાહુલ ગાંધીના નામે થાતી રાજનીતિ પણ ગરમાઈ છે તેમાં અનેક મુદ્દાઓ પણ બની રહ્યા છે ત્યારે સમગ્ર મામલાને લઈને કોંગ્રેસના ધારાસભ્ય જિગ્નેશ મેવાણીનો એક વિડીયો વાયરલ થઈ રહ્યો છે કે જેની અંદર જિગ્નેશ મેવાણી આરએસએસ ભાજપમાં પ્રહાર કરતા હોય અને આ પ્રકારનું નિવેદન આપતા હોય તેવા નેતાઓ પર ફરિયાદ થાય તેને લઈને એક વિડીયો વાયરલ થયો છે જિગ્નેશ મેવાણીએ શું કહ્યું સાંભળો राहुल गांधी जी ने 400 सीटों के भाजपा के घमंड को चकना चूर करके उनको 240 सौ चालीस में लाकर खड़ा कर दिया नफरत और हिंसा की आर एस और भाजपा की राजनीति के खिलाफ मोहब्बत का प्यार का दोस्ती का भाईचारे का पैगाम दिया भारत जोड़ो यात्रा की और इसी के कारण उनकी जो लोकप्रियता बढ़ रही है उससे बौखलाए हुए आरएसएस और भाजपा के नेता पिछले कुछ दिनों से राहुल जी के खिलाफ बहुत ही निम्न कक्षा की बातें कर रहे हैं एक आदमी ने तो यहां तक कहा भाजपा के एक नेता ने यहां तक कहा कि राहुल जी आतंकी है यह सुनकर दूसरे भाजपा के एक नेता ने कहा राहुल जी आतंकी नंबर वन है तीसरे आदमी ने यह कहा कि राहुल जी का वही होगा जो उनकी दादी इंदिरा गांधी को होगा मतलब कि एक प्रकार से उनकी हत्या करने की बात की गई और शिवसेना गुट के एक नेता ने तो यहां तक कह डाला कि जो राहुल जी की जीप काटकर लाएगा मैं उसे 11 लाख का इनाम दूंगा ये किस प्रकार का लोकतंत्र है कि इस मुल्क में संविधान लागू नहीं है क्या नेता विपक्ष के खिलाफ या किसी भी भारतीय नागरिक के खिलाफ इस प्रकार की भाषा का प्रयोग उचित है मैं मांग कर रहा हूं कांग्रेस पार्टी की ओर से हिंदुस्तान की जनता की ओर से एक एक भारतवासी की ओर से भाजपा के जिन जिन नेताओं ने उस प्रकार के बयान किए हैं तुरंत उनके खिलाफ मुकदमे दर्ज होने चाहिए एफ होनी चाहिए गिरफ्तारी होनी चाहिए और एक एग्जाम्पल सेट करना चाहिए कि कोई भी आर और भाजपा का नेता केवल नेता विपक्ष नहीं भारत के हिंदुस्तान के किसी भी नागरिक के खिलाफ इस प्रकार के शब्दों और भाषा का प्रयोग न करें राहुल जी की लोकप्रियता बढ़ रही है उनका स्थान हजारों लाखों करोड़ों लोगों के दिलों में तो मैं मांग करता हूं कि गिरफ्तारी हो उख्ता जांच हो और उसकी पीसी की मनसा क्या है उसका भी एक इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए मैं राहुल जी के साथ खड़ा हूँ पूरी कांग्रेस पार्टी राहुल जी के साथ खड़ी है हिंदुस्तान के भारत के लाखों करोड़ों लोग राहुल जी के साथ खड़े हैं और मोदी जी